ये टॉमी एटकिंस है, ये भी अमेरिका की प्रजाति है, फ्लोरिडा की। टॉमी एटकिंस। हाँ, ये देखिए इधर फल है, सर फ्रेश नहीं आ रहा, एक मिनट रुकिए। इसको देखिए इधर से। ये टॉमी नट, ये भी सर बैगनी कलर का है ना? बैगनी कलर का है बिल्कुल, जो बैगनी कलर है वो लाल सुर्ख हो जाएगा, और जो हरा भाग है वो बिल्कुल नारंगी रंग का हो जाएगा। जिसमें दो है, एक हाँ, हरा पकने के बाद। और बैगनी। इस पर 6-7 आम बस छोड़ा गया है, देखिए सिर्फ ट्रायल में।